AAC AAC रो फुल फॉर्म टा हेउची एडवांस्ड ऑडियो कोडिंग एडवांस्ड ऑडियो कोडिंग AI रो फुल फॉर्म टा हेउची आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ARPANET ARPANET रो अर्थ हेउची एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी नेटवर्क एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी नेटवर्क ALGOL रो अर्थ हेउची एल्गोरिथमिक लैंग्वेज ALU रो फुल फॉर्म टा हेउची Arithmetic Logic Unit AOL रो अर्थ हेउची अमेरिका ऑनलाइन API रो फुल फॉर्म टा हेउची Application Program Interface APT रो फुल फॉर्म टा हेउची Automatically Programmed Tooling ARP रो अर्थ हेउची Address Resolution Protocol ASP रो फुल फॉर्म टा हेउची Active Server Pages ATM रो फुल फॉर्म टा हेउची Asynchronous Transfer Mode AVI रो फुल फॉर्म टा हेउची Audio Video Interleave ASCII रो फुल फॉर्म टा हेउची American Standard Code for Information Interchange AT रो अर्थ हेउची Advanced Technology AUI रो फुल फॉर्म टा हेउची Attachment Unit Interface BASIC रो अर्थ हेउची Beginner's All Purpose Symbolic Instruction Code BCD रो फुल फॉर्म टा हेउची Binary Coded Decimal BHTML रो अर्थ हेउची Broadcast Hypertext Markup Language BMP रो अर्थ हेउची बिटमैप BIOS रो फुल फॉर्म टा हेउची बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम B2B रो अर्थ हेउची बिजनेस टू बिजनेस B2C रो अर्थ हेउची बिजनेस टू कंज्यूमर नेक्स्ट BIU रो फुल फॉर्म टा हेउची वॉइस इंटरफेस यूनिट BPS रो फुल फॉर्म टा हेउची बाइट्स पर सेकंड BCC रो फुल फॉर्म टा हेउची ब्लाइंड कार्बन कॉपी नेक्स्ट CC रो अर्थ हेउची कार्बन कॉपी CAI रो फुल फॉर्म टा हेउची कंप्यूटर एडेड इंस्ट्रक्शन CDME रो फुल फॉर्म टा हेउची कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस CRT रो फुल फॉर्म टा हेउची कैथोड रे ट्यूब CAD रो अर्थ हेउची कंप्यूटर एडेड डिजाइन नेक्स्ट CADD रो फुल फॉर्म टा हेउची कंप्यूटर एडेड डिजाइन एंड ड्राफ्टिंग CD रो फुल फॉर्म टा हेउची कॉम्पैक्ट डिस्क CDRW रो अर्थ हेउची कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल CAM रो अर्थ हेउची कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग CROM रो अर्थ हेउची कंप्यूटराइज्ड रेंज ऑफ मोशन CD ROM रो अर्थ हेउची कॉम्पैक्ट डिस्क रीड ओनली मेमोरी CMD रो अर्थ हेउची कमांड CISC रो अर्थ हेउची कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर्स COBOL रो अर्थ हेउची कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज CPI रो फुल फॉर्म टा हेउची क्लॉक और साइकिल फॉर इंस्ट्रक्शन CPU रो फुल फॉर्म टा हेउची सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट नेक्स्ट CSS रो अर्थ हेउची कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स
CUI CUI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି କ୍ୟାରେକ୍ଟର ୟୁଜର ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ୟୁଜର ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ DAT DAT ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଅଡିଓ ଟେପ୍ ଡିଜିଟାଲ ଅଡିଓ ଟେପ୍ DDR DDR ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଡବଲ ଡାଟା ରେଟ୍ ଡବଲ ଡାଟା ରେଟ୍ DDR SDRAM DDR SDRAM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡବଲ ଡାଟା ରେଟ୍ ସିଙ୍କ୍ରୋନସ୍ ଡାଇନାମିକ୍ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରୀ DDR SDRAM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡବଲ ଡାଟା ରେଟ୍ ସିଙ୍କ୍ରୋନସ୍ ଡାଇନାମିକ୍ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରୀ DOS DOS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିସ୍କ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍ ଡିସ୍କ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍ DOC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଟା ଅପ୍ଟିମାଇଜିଂ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଡାଟା ଅପ୍ଟିମାଇଜିଂ କମ୍ପ୍ୟୁଟର DOC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ DVD DVD ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ DVI DVI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭିଜୁଆଲ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ଡିଜିଟାଲ ଭିଜୁଆଲ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ DVDR DVDR ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ ରେକର୍ଡେବଲ୍ DVDR ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ ରେକର୍ଡେବଲ୍ ନେକ୍ସଟ DVDRW DVDRW ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ ରିରାଇଟେବୁଲ୍ ଡିଜିଟାଲ ଭର୍ସାଟାଇଲ୍ ଡିସ୍କ ରିରାଇଟେବୁଲ୍ DBMS DBMS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଟାବେସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ୍ ଡାଟାବେସ୍ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ୍ କ୍ଲାସ୍ଟିକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ ନିଶ୍ଚୟ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ଆମକୁ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ DRAM DRAM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଇନାମିକ୍ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରୀ ଡାଇନାମିକ୍ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରୀ DDL DDL ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଟା ଡେଫିନେସନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଡାଟା ଡେଫିନେସନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ DHTML DHTML ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଇନାମିକ୍ ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ DHTML ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଇନାମିକ୍ ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ DML DML ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡାଟା ମେନିପୁଲେସନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଡାଟା ମେନିପୁଲେସନ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ DNS DNS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡୋମେନ୍ ନେମ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଡୋମେନ୍ ନେମ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ DPI DPI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡଟ୍ସ ପର୍ ଇଞ୍ଚ ଡଟ୍ସ ପର୍ ଇଞ୍ଚ ନେକ୍ସଟ DNA DNA ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଆର୍କିଟେକ୍ଚର ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଆର୍କିଟେକ୍ଚର DARPANET DARPANET ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଡିଫେନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସଡ୍ ରିସର୍ଚ୍ଚ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଏଜେନ୍ସି ନେଟୱାର୍କ ଡିଫେନ୍ସ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ରିସର୍ଚ୍ଚ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଏଜେନ୍ସି ନେଟୱାର୍କ DVR DVR ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଡିଜିଟାଲ ଭିଡ଼ିଓ ରେକର୍ଡର ଡିଜିଟାଲ ଭିଡ଼ିଓ ରେକର୍ଡର ଇ କମର୍ସ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ କମର୍ସ ଇ-କମର୍ସ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ କମର୍ସ EDGE EDGE ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏନହାନ୍ସଡ୍ ଡାଟା ରେଟ୍ ଫର୍ GSM ଇଭଲ୍ୟୁସନ୍ GSM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗ୍ଲୋବାଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଫର୍ ମୋବାଇଲ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ GSM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗ୍ଲୋବାଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଫର୍ ମୋବାଇଲ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ଏବଂ EDGE ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏନହାନ୍ସଡ୍ ଡାଟା ରେଟ୍ ଫର୍ GSM ଇଭଲ୍ୟୁସନ୍ ନେକ୍ସଟ EDI EDI ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡାଟା ଇଣ୍ଟରଚେଞ୍ଜ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡାଟା ଇଣ୍ଟରଚେଞ୍ଜ EDP EDP ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡାଟା ପ୍ରୋସେସିଂ EDP ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡାଟା ପ୍ରୋସେସିଂ EDSSC ଏଡ୍ସାଗ୍ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିଲେ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ କାଲକୁଲେଟର EDSSC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିଲେ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ କାଲକୁଲେଟର ADVSE ଏଡ୍ଭାଗ୍ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିସ୍କ୍ରିଏଟ୍ ଭେରିଏବୁଲ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିସ୍କ୍ରିଏଟ୍ ଭେରିଏବୁଲ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର EB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସାବାଇଟ୍ EB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସାବାଇଟ୍ ନେକ୍ସଟ EIB EIB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସବିବାଇଟ୍ EIB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସବିବାଇଟ୍ EROM EROM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇରେଜେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ ଇରେଜେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ EPROM EPROM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ ଡବଲ୍ EPROM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକାଲି ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକାଲି ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରୀ ଇମେଲ୍ ଇମେଲ୍ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ମେଲ୍ ଇମେଲ୍ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ମେଲ୍ EFS EFS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏନ୍କ୍ରିପ୍ଟେଡ୍ ଫାଇଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଏନ୍କ୍ରିପ୍ଟେଡ୍ ଫାଇଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ EDC EDC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିଜିଟାଲ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର EDC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଡିଜିଟାଲ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନେକ୍ସଟ ENIAC ENIAC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ନ୍ୟୁମେରିକାଲ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟର୍ ଆଣ୍ଡ କାଲକୁଲେଟର୍ ENIAC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ନ୍ୟୁମେରିକାଲ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟର୍ ଆଣ୍ଡ କାଲକୁଲେଟର୍ FDC FDC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ଲପି ଡିସ୍କ କଣ୍ଟ୍ରୋଲର୍ FDC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ଲପି ଡିସ୍କ କଣ୍ଟ୍ରୋଲର୍
FDD FDD ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ଲପି ଡିସ୍କ ଡ୍ରାଇଭ୍ ଫ୍ଲପି ଡିସ୍କ ଡ୍ରାଇଭ୍ ନେକ୍ସଟ FORTRAN ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫର୍ମୁଲା ଟ୍ରାନ୍ସଲେସନ୍ ଫର୍ମୁଲା ଟ୍ରାନ୍ସଲେସନ୍ FTP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫାଇଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ FTP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫାଇଲ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ନେକ୍ସଟ FS ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଫାଇଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ FS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫାଇଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ FAT ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫାଇଲ୍ ଆଲୋକେସନ୍ ଟେବଲ୍ ଫାଇଲ୍ ଆଲୋକେସନ୍ ଟେବଲ୍ FPS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ରେମ୍ସ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଫ୍ରେମ୍ସ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ FLOPS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ଲୋଟିଂ ପଏଣ୍ଟ ଅପରେସନ୍ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଫ୍ଲୋଟିଂ ପଏଣ୍ଟ ଅପରେସନ୍ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ FM ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି ମଡୁଲେସନ୍ GB ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଗିଗାବାଇଟ୍ GB ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଗିଗାବାଇଟ୍ GIB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗିବିବାଇଟ୍ GIB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗିବିବାଇଟ୍ ନେକ୍ସଟ GIF ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗ୍ରାଫିକ୍ ଇଣ୍ଟରଚେଞ୍ଜେବୁଲ୍ ଫର୍ମେଟ୍ GDI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗ୍ରାଫିକାଲ୍ ଡିଭାଇସ୍ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ GPRS ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଜେନେରାଲ୍ ପ୍ୟାକେଟ୍ ରେଡ଼ିଓ ସର୍ଭିସ୍ GUI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗ୍ରାଫିକାଲ୍ ୟୁଜର୍ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ନେକ୍ସଟ GBPS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗିଗାବିଟ୍ସ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ GBPS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗିଗାବାଇଟ୍ସ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ବା ଗିଗାବିଟ୍ସ ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଥ୍ରୀ ଜିପି ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଥାର୍ଡ଼ ଜେନେରେସନ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଥ୍ରୀ ଜିପିପି ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଥାର୍ଡ଼ ଜେନେରେସନ୍ ପାର୍ଟନର୍ସିପ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ନେକ୍ସଟ GML ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଜିଓଗ୍ରାଫି ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ GSM ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ଗ୍ଲୋବାଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଫର୍ ମୋବାଇଲ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ନେକ୍ସଟ GHZ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗିଗାହର୍ଜ୍ GIGO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗାର୍ବେଜ୍ ଇନ୍ ଗାର୍ବେଜ୍ ଆଉଟ୍ GIGO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗାର୍ବେଜ୍ ଇନ୍ ଗାର୍ବେଜ୍ ଆଉଟ୍ HDMI ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାଇ ଡେଫିନେସନ୍ ମଲ୍ଟିମିଡ଼ିଆ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ HTTP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ HTTPS ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ସିକ୍ୟୁର୍ HTML ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ HD ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାର୍ଡ଼ଡିସ୍କ୍ HDD ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାର୍ଡ଼ଡିସ୍କ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ HPC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହ୍ୟାଣ୍ଡହେଲ୍ଡ ପର୍ସନାଲ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ HP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହଲେଟ୍ ପ୍ୟାକର୍ଡ଼ ବା ହର୍ସ ପାୱାର୍ HSDPA ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ହାଇ ସ୍ପିଡ଼୍ ଡାଉନଲିଙ୍କ୍ ପ୍ୟାକେଟ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ନେକ୍ସଟ ISO ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା ହେଉଛି ISO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ଫର୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ାଇଜେସନ୍ IMAP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ମେସେଜ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ INTEL ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟେଡ଼୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ୍ ISP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣୟୁନେଟ୍ ସର୍ଭିସ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ର୍ INFO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇନଫର୍ମେସନ୍ INFO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇନଫର୍ମେସନ୍ IP ର ଅର୍ଥ କ'ଣ IP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ IPv4 ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ଭର୍ସନ୍ ଫୋର୍ IPv6 ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ଭର୍ସନ୍ ସିକ୍ସ IO ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇନପୁଟ୍ ଆଉଟପୁଟ୍ IOP ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇନପୁଟ୍ ଆଉଟପୁଟ୍ ପ୍ରୋସେସର୍ IBM ର ଅର୍ଥ କ'ଣ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ବିଜନେସ୍ ମେସିନ୍ IC ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟେଡ଼୍ ସର୍କିଟ୍ ନେକ୍ସଟ ICT ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଇନଫର୍ମେସନ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି IT ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଜାର୍ ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି
जवाहर चिप, जवाहर चिप। जे टू डबल इ अर्थ होउची जवाहर टू प्लाटफर्म एंटरप्राइज एडिशन, जवाहर टू प्लाटफर्म एंटरप्राइज एडिशन। जे ए डी अर्थ होउची जाभा आप्लिकेशन डेस्क्रिप्टर बा जाभा आप्लिकेशन डेवलपमेंट। जेपीईजी, जेपीईजी रो अर्थ होउची जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। जेएस, जेएस रो अर्थ होउची जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट। जेएसपी, जेएसपी रो अर्थ होउची जाभा सर्वर पेज, जाभा सर्वर पेज। केबी, केबी रो अर्थ होउची किलोबाइट, किलोबाइट। केबीडी अर्थ होउची कीबोर्ड, केबीडी अर्थ कोन कीबोर्ड। केबीपीएस, केबीपीएस अर्थ होउची किलो बिट्स पर सेकंड बा किलो बाइट्स पर सेकंड। केबीपीएस अर्थ होउची किलो बिट्स पर सेकंड बा किलो बाइट्स पर सेकंड। एलएएन, एलएएन अर्थ होउची लोकल एरिया नेटवर्क, लोकल एरिया नेटवर्क। एलसीडी, एलसीडी रो फुल फॉर्म होउची लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एलईडी, एलईडी रो अर्थ होउची लाइट एमिटिंग डायोड, लाइट इमिटिंग डायोड। नेक्स्ट ट्रिपल एल, ट्रिपल एल रो अर्थ होउची लो लेवल लैंग्वेज, लो लेवल लैंग्वेज। एमएएन, एमएएन रो अर्थ होउची मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। एमबी, एमबी रो अर्थ होउची मदरबोर्ड किंबा एमबी रो अर्थ होउची मेगाबाइट। एमबीपीएस, एमबीपीएस रो अर्थ होउची मेगाबिट्स पर सेकंड बा मेगाबाइट्स पर सेकंड। एमबीपीएस रो अर्थ होउची मेगाबिट्स पर सेकंड बा मेगाबाइट्स पर सेकंड। एमएचजेड, एमएचजेड रो अर्थ होउची मेगाहर्ज, मेगाहर्ज। क्लास को गोटे लाइक निश्चय करंतु, सांगसाथी मानको सहित शेयर करि चैनल को सब्सक्राइब करि रखंतु, एवं एहार पीडीएफ पाइबा पई डिस्क्रिप्शन रे थिबा लिंक को क्लिक करि टेलीग्राम चैनल रे जॉइन हो जांतु, सेठारे आपण माने समस्त क्लास रो पीडीएफ पाइ पारिबे। नेक्स्ट देखंतु एमआईपीएस, एमआईपीएस रो अर्थ होउची मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड। एमआईएमई, एमआईएमई रो अर्थ होउची मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशन, MIME रो अर्थ होउची मल्टीपर्पज इंटरनेट मेल एक्सटेंशन। MICR, MICR रो अर्थ होउची मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। MPEG, MPEG रो अर्थ होउची मोशन पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप, मोशन पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। MP3, MP3 रो अर्थ होउची MPEG ऑडियो लेयर 3, MPEG ऑडियो लेयर 3। MP4, MP4 रो अर्थ होउची MPEG 4 ABC, ABC रो अर्थ होउची एडवांस्ड वीडियो कोडिंग, एडवांस्ड वीडियो कोडिंग। नेक्स्ट NAT, NAT रो फुल फॉर्म होउची नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन। NIC, NIC रो फुल फॉर्म होउची नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। NIIT, NIIT रो फुल फॉर्म होउची नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। NTP, NTP रो फुल फॉर्म होउची नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल, नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल। NTFS, NTFS रो अर्थ होउची न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। OMR, OMR रो फुल फॉर्म होउची ऑप्टिकल मार्क रीडर किंबा आमे कहि परबा ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। OOP, OOP रो अर्थ होउची ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। OS, OS रो फुल फॉर्म होउची ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम। OpenGL रो अर्थ होउची ओपन ग्राफिक्स लाइब्रेरी, OpenGL रो अर्थ होउची ओपन ग्राफिक्स लाइब्रेरी। OSI, OSI रो फुल फॉर्म होउची ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। PC, PC रो अर्थ होउची पर्सनल कंप्यूटर, पर्सनल कंप्यूटर। नेक्स्ट PDF, PDF रो फुल फॉर्म होउची पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। PHP, PHP रो अर्थ होउची हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर, हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर। PB, PB रो फुल फॉर्म होउची पेटाबाइट एवं PIB रो अर्थ होउची पेबीबाइट, PB रो अर्थ होउची पेटाबाइट एवं PIB रो अर्थ होउची पेबीबाइट। PNG, PNG रो फुल फॉर्म होउची पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स। PNP, PNP रो अर्थ होउची प्लग एंड प्ले, PNP रो अर्थ होउची प्लग एंड प्ले। PDA, PDA रो अर्थ होउची पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। PDU, PDU रो अर्थ होउची प्रोटोकॉल डाटा यूनिट किंबा आमे कहि पारिबा पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट। PDU रो फुल फॉर्म होउची प्रोटोकॉल डाटा यूनिट किंबा पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट।
ट्रिपल पी पीपीपी र अर्थ हेउची पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। पीएएन पीएएन र अर्थ हेउची पर्सनल एरिया नेटवर्क पर्सनल एरिया नेटवर्क। पीरोम पीआरओएम र अर्थ हेउची प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी पीरोम र अर्थ हेउची प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। पीसीआई पीसीआई र अर्थ हेउची पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट। पीओएसटी पोस्ट अर्थ हेउची पावर ऑन सेल्फ टेस्ट पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। पीएसयू पीएसयू र अर्थ हेउची पावर सप्लाई यूनिट पावर सप्लाई यूनिट। नेक्स्ट पीआईएनजी पीआईएनजी र अर्थ हेउची पैकेट इंटरनेट ग्रोपर किमा आमे कहि परबा पैकेट इंटरनेटवर्क ग्रोपर। आरएएम आरएएम र अर्थ हेउची रैंडम एक्सेस मेमोरी रैंडम एक्सेस मेमोरी। आरडीबीएमएस आरडीबीएमएस र अर्थ हेउची रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। आरओएम आरओएम र फुल फॉर्म टा हेउची रीड ओनली मेमोरी आरओएम र अर्थ हेउची रीड ओनली मेमोरी। आरआईपी आरआईपी र फुल फॉर्म हेउची रूटिंग इन्फॉर्मेशन प्रोटोकॉल रूटिंग इन्फॉर्मेशन प्रोटोकॉल। आरपीएम आरपीएम र अर्थ हेउची रिवोल्यूशन पर मिनिट रिवोल्यूशन पर मिनिट। आरटीएफ आरटीएफ र अर्थ हेउची रिच टेक्स्ट फॉर्मेट। एसएमपीएस एसएमपीएस र अर्थ हेउची स्विच मोड पावर सप्लाई। एसएमटीपी एसएमटीपी र अर्थ हेउची सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। एसरेम एसआरएएम र अर्थ हेउची स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। एसआईएम एसआईएम र अर्थ हेउची सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूलो। एसएएम एसएएम र अर्थ हेउची सॉफ्टवेयर एसेट मैनेजमेंट किमा में कहि परबा सिक्वेंशियल एक्सेस मेथड। नेक्स्ट एसएनएपी एसएनएपी र फुल फॉर्म हेउची सब नेटवर्क एक्सेस प्रोटोकॉल। एसएनओबीओएल SNOVOL र अर्थ हेउची स्ट्रिंग ओरिएंटेड सिंबॉलिक लैंग्वेज स्ट्रिंग ओरिएंटेड सिंबॉलिक लैंग्वेज। SDD SDD र अर्थ हेउची सॉलिड स्टेट ड्राइव। SW SW र अर्थ हेउची सॉफ्टवेयर। SIU SIU र अर्थ हेउची सीरियल इंटरफेस यूनिट। SMS SMS र फुल फॉर्म हेउची शॉर्ट मैसेज सर्विसेज। SQL SQL र अर्थ हेउची स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। टीबी र अर्थ हेउची टेराबाइट। टीआईबी र अर्थ हेउची टेबीबाइट। टीसीपी र अर्थ हेउची ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। टीबीपीएस र अर्थ हेउची टेराबाइट्स पर सेकंड। TXT र अर्थ हेउची टेक्स्ट। TAPI र अर्थ हेउची टेलीफोनी एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। UMTS र अर्थ हेउची यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम। UMTS र अर्थ हेउची यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम। नेक्स्ट URL र फुल फॉर्म हेउची यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। UHF र अर्थ हेउची अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेन्सी। USB र फुल फॉर्म हेउची यूनिवर्सल सीरियल बस। UNIVAC यूनिभाग र अर्थ हेउची यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर किमा आमे कहि परबा यूनिवर्सल नॉन इंटीग्रेटेड वैक्यूम एक्चुएटेड कंप्यूटर। यूनिभाग र अर्थ हेउची यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर और यूनिवर्सल नॉन इंटीग्रेटेड वैक्यूम एक्चुएटेड कंप्यूटर। यूपीएस र अर्थ हेउची अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाई। यूआई र अर्थ हेउची यूजर इंटरफेस। VAN र अर्थ हेउची वैल्यू एडेड नेटवर्क। VDU र अर्थ हेउची विजुअल डिस्प्ले यूनिट। VIRUS भाइरस र अर्थ हेउची वाइटल इन्फॉर्मेशन रिसोर्स अंडर सीज। VIRUS बा भाइरस र अर्थ हेउची वाइटल इन्फॉर्मेशन रिसोर्स अंडर सीज। VCD र अर्थ हेउची भिडियो कंपैक्ट डिस्क
VCDର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭିଡ଼ିଓ କମ୍ପାକ୍ଟ ଡିସ୍କ। VHF VHFର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭେରି ହାଇ ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି ଭେରି ହାଇ ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି। VGA VGAର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭିଡ଼ିଓ ଗ୍ରାଫିକ୍ସ ଏରେ ଭିଡ଼ିଓ ଗ୍ରାଫିକ୍ସ ଏରେ। ନେକ୍ସଟ VOIP VOIPର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭଏସ୍ ଓଭର ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ VOIPର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭଏସ୍ ଓଭର ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ। VRAM VRAMର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭିଡ଼ିଓ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରି ଭିଡ଼ିଓ ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରି। VPN VPNର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭର୍ଚୁଆଲ୍ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ନେଟୱାର୍କ ଭର୍ଚୁଆଲ୍ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ନେଟୱାର୍କ। VRML VRMLର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଭର୍ଚୁଆଲ୍ ରିଆଲିଟି ମଡେଲିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ ଭର୍ଚୁଆଲ୍ ରିଆଲିଟି ମଡେଲିଂ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ। WAN WANର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାଇଡ୍ ଏରିଆ ନେଟୱାର୍କ WANର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାଇଡ୍ ଏରିଆ ନେଟୱାର୍କ। WAP WAPର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାୟର୍ଲେସ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ ୱାୟର୍ଲେସ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ପ୍ରୋଟୋକଲ। WORM WORMର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ୱାନ୍ସ ରିଡ୍ ମେନି ରାଇଟ୍ ୱାନ୍ସ ରିଡ୍ ମେନି। WWW WWWର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାର୍ଲ୍ଡ ୱାଇଡ୍ ୱେବ୍ ୱାର�୍ଲ୍ଡ ୱାଇଡ୍ ୱେବ୍। WBMP WBMPର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାୟର୍ଲେସ୍ ବିଟ୍ମ୍ୟାପ୍ ଇମେଜ୍ WBMPର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାୟର୍ଲେସ୍ ବିଟ୍ମ୍ୟାପ୍ ଇମେଜ୍। WLAN WLAN ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାୟର୍ଲେସ୍ ଲୋକାଲ୍ ଏରିଆ ନେଟୱାର୍କ ୱାୟର୍ଲେସ୍ ଲୋକାଲ୍ ଏରିଆ ନେଟୱାର୍କ। ନେକ୍ସଟ WMV WMVର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ମିଡ଼ିଆ ଭିଡ଼ିଓ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ମିଡ଼ିଆ ଭିଡ଼ିଓ। WML WMLର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱାୟର୍ଲେସ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ୱାୟର୍ଲେସ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। WINS WINSର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ନେମ୍ ସର୍ଭିସ୍ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ନେମ୍ ସର୍ଭିସ୍। WMA WMAର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ମିଡ଼ିଆ ଅଡ଼ିଓ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ମିଡ଼ିଆ ଅଡ଼ିଓ। XT XTର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ଼୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ଼୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି। XMF XMFର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଫାଇଲ୍ ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଫାଇଲ୍। XML XMLର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। XMS XMSର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ୍ ମେମୋରି ସ୍ପେସିଫିକେସନ୍ ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡେଡ୍ ମେମୋରି ସ୍ପେସିଫିକେସନ୍। XHTML XHTML ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ XHTML ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ହାଇପର୍ ଟେକ୍ସଟ୍ ମାର୍କଅପ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। ନେକ୍ସଟ XSL XSLର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଏକ୍ସଟେନ୍ସିବଲ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍। ୟାହୁର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୟେଟ୍ ଏନାଦର୍ ହାଇରାକିକଲ୍ ଅଫିସିଅସ୍ ଓରାକିଲ୍ ୟେଟ୍ ଏନାଦର୍ ହାଇରାକିକଲ୍ ଅଫିସିଅସ୍ ଓରାକିଲ୍। YB ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୟୋଟାବାଇଟ୍ ଏବଂ YIBର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୟୋବିବାଇଟ୍ YB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୟୋଟାବାଇଟ୍ ଏବଂ YIBର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ୟୋବିବାଇଟ୍। ZB ZB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଜେଟାବାଇଟ୍ ଏବଂ ZIBର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଜେବିବାଇଟ୍ ZB ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଜେଟାବାଇଟ୍ ଏବଂ ZIBର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଜେବିବାଇଟ୍। ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ଦ ମୋଷ୍ଟ ପାୱାରଫୁଲ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଦି କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ ପାୱାରଫୁଲ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅଟେ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ ମେନ୍ ଫ୍ରେମ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି ସୁପର୍ କଣ୍ଡକ୍ଟର ଅପ୍ସନ୍ ସି ମାଇକ୍ରୋ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅପ୍ସନ୍ ଡି ସୁପର୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନା ଅପ୍ସନ୍ ଇ ନନ୍ ଅଫ୍ ଦିଜ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ ପାୱାରଫୁଲ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅଟେ। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି ଅପ୍ସନ୍ ଡି ସୁପର୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର। ସୁପର୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଇଜ୍ ଦ ମୋଷ୍ଟ ପାୱାରଫୁଲ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଦି କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ ଦ ଡିଭାଇସ୍ ପ୍ରାଇମେରିଲି ୟୁଜ୍ ଟୁ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ହାର୍ଡ କପି ଇଜ୍ ଦ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ ଆମେ କେଉଁ ଡିଭାଇସ୍ରୁ ହାର୍ଡ କପି ବା ପେପର୍ଟା ପାଇଥାଉ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ CRT ଅପ୍ସନ୍ ବି କମ୍ପ୍ୟୁଟର କନ୍ସୋଲ୍ ଅପ୍ସନ୍ ସି ପ୍ରିଣ୍ଟର ଅପ୍ସନ୍ ଡି କାର୍ଡ ରିଡର ଅପ୍ସନ୍ ଇ ନନ୍ ଅଫ୍ ଦିଜ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁ ଡିଭାଇସ୍ରୁ ଆମେ ହାର୍ଡ କପିଟା ପାଇଥାଉ। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି ଅପ୍ସନ୍ ସି ପ୍ରିଣ୍ଟରରୁ ପ୍ରିଣ୍ଟରରୁ ଆମେ ହାର୍ଡ କପିଟା ପାଇଥାଉ। ଦ ଡିଭାଇସ୍ ପ୍ରାଇମେରିଲି ୟୁଜ୍ ଟୁ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ହାର୍ଡ କପି ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରିଣ୍ଟର ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ ଦ ଟର୍ମ ମେମୋରି ଆପ୍ଲାଏଜ୍ ଟୁ ହ୍ୱିଚ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ମେମୋରି କହିଲେ କାହାକୁ ବୁଝାଯାଏ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଲଜିକ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ସି ଇନପୁଟ୍ ଡିଭାଇସ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ଆଉଟପୁଟ୍ ଡିଭାଇସ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଇ ନନ୍ ଅଫ୍ ଦିଜ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ ମେମୋରି କହିଲେ କାହାକୁ ବୁଝାଯାଏ ନା ଷ୍ଟୋରେଜ୍କୁ ବୁଝାଯାଏ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ ଏ କଲେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ 8 ବିଟ୍ସ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଦେଖନ୍ତୁ 8 ବିଟ୍ କାହା ସହିତ ସମାନ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ ବାଇଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି ରେକର୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ ସି ୱାର୍ଡ ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି ନିବଲ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ 8 ବିଟ୍ କାହା ସହିତ ସମାନ ନା 8 ବିଟ୍ଟା ଗୋଟେ ବାଇଟ୍ ସହିତ ସମାନ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଏ କଲେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ 8 ବିଟ୍ସ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଏ ବାଇଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ
ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ନଟ୍ ୟୁଜ୍ ଏଜ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍। ତ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର ହୁଏ ନାହିଁ। ଅପ୍ସନ୍ ଏ ସେମି କଣ୍ଡକ୍ଟର ମେମୋରି, ଅପ୍ସନ୍ ବି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଡିସ୍କ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଡ୍ରମ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଟେପ୍ସ। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର ହୁଏ ନାହିଁ। ତ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଡିସ୍କ, ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଡ୍ରମ୍ସ ଏବଂ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଟେପ୍ସ ଏ ତିନୋଟି ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର ହୁଏ, କିନ୍ତୁ ସେମି କଣ୍ଡକ୍ଟର ମେମୋରିଟା ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର ହୁଏ ନାହିଁ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ସେମି କଣ୍ଡକ୍ଟର ମେମୋରି ଇଜ୍ ନଟ୍ ୟୁଜ୍ ଏଜ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଷ୍ଟୋରେଜ୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ହ୍ୱିଚ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ଏନ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଅଫ୍ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍। ତ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ଗୋଟିଏ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଟେ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ୱାର୍ଡ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ଏକ୍ସେଲ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ଆକ୍ସେସ୍, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ଗୋଟିଏ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍ ଅଟେ। ତ ଆମେ ଆଗରୁ ଜାଣିଛେ ଯେ ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ଇଜ୍ ଏନ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଅଫ୍ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍। ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଡ୍ୟାସ୍ ଇଜ୍ ଦ ହାଇ ସ୍ପିଡ୍ ମେମୋରି ୟୁଜ୍ ଇନ୍ ଦ କମ୍ପ୍ୟୁଟର। ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ବ୍ୟବହାର ହେଉଥିବା ଗୋଟିଏ ହାଇ ସ୍ପିଡ୍ ମେମୋରି ଅଟେ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ରାମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ହାର୍ଡ ଡିସ୍କ, ଅପ୍ସନ୍ ସି କ୍ୟାସେ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ବାୟୋସ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ବ୍ୟବହାର ହେଉଥିବା ଗୋଟିଏ ହାଇ ସ୍ପିଡ୍ ମେମୋରି ଅଟେ। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି ଅପ୍ସନ୍ ସି କ୍ୟାସେ ମେମୋରି, କ୍ୟାସେ ଇଜ୍ ଦ ହାଇ ସ୍ପିଡ୍ ମେମୋରି ୟୁଜ୍ ଇନ୍ ଦ କମ୍ପ୍ୟୁଟର। ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, AVI ଫର୍ମାଟ୍ ୱାଜ୍ ଡେଭଲପ୍ ବାଇ। ଦେଖନ୍ତୁ, AVI ବା ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ଇଣ୍ଟରଲିଭ୍ ଫର୍ମାଟ୍ଟା କାହା ଦ୍ୱାରା ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଥିଲା, ଅପ୍ସନ୍ ଏ IBM, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଆପଲ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି ମାକ୍ରୋମିଡ଼ିଆ, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଇ ଆଡୋବ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ଇଣ୍ଟରଲିଭ୍ ଫର୍ମାଟ୍ଟା କାହା ଦ୍ୱାରା ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଥିଲା। ତ ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ ଦ୍ୱାରା ଡେଭଲପ୍ ହୋଇଥିଲା। ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ଇଣ୍ଟରଲିଭ୍ ଫର୍ମାଟ୍ ୱାଜ୍ ଡେଭଲପ୍ ବାଇ ମାଇକ୍ରୋସଫ୍ଟ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋରର୍ ଇଜ୍ ଏ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍। ତ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋରର୍ ଗୋଟେ କ'ଣ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଅପରେଟିଂ ସିଷ୍ଟମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ବ୍ରାଉଜର୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି IP ଆଡ୍ରେସ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି କମ୍ପାଇଲର୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋରର୍ ଗୋଟେ କ'ଣ ନା, ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋରର୍ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ବ୍ରାଉଜର୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋରର୍ ଇଜ୍ ଏ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ବ୍ରାଉଜର୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। କ୍ଲାସ୍ଟିକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ ନିଶ୍ଚୟ କରନ୍ତୁ, ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କରି ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ରଖନ୍ତୁ ଏବଂ କମେଣ୍ଟସ୍ରେ ଜଣାନ୍ତୁ କ୍ଲାସ୍ଟି କିପରି ଲାଗୁଛି। ନେକ୍ସଟ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଡଟ୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ, ଡେସ୍କଜେଟ୍, ଇଙ୍କଜେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ଲେଜର୍ ଆର୍ ଅଲ୍ ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ ହ୍ୱିଚ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ସ। ତ ଡଟ୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ, ଡେସ୍କଜେଟ୍, ଇଙ୍କଜେଟ୍ ଏବଂ ଲେଜର୍ ଏଗୁଡ଼ିକ କେଉଁ ପ୍ରକାର କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ସ ଅଟନ୍ତି, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ପ୍ରିଣ୍ଟର୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ସଫ୍ଟୱେର୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ମନିଟର୍ସ, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି କିବୋର୍ଡ଼ସ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଡଟ୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ, ଡେସ୍କଜେଟ୍, ଇଙ୍କଜେଟ୍ ଏବଂ ଲେଜର୍ ଏଗୁଡ଼ିକ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କ'ଣ, ଏଗୁଡ଼ିକ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପ୍ରିଣ୍ଟର୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, 1 MB ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ। ତ 1 MB କାହା ସହିତ ସମାନ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ 1024 ବାଇଟ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି 1024 KB, ଅପ୍ସନ୍ ସି 1000 KB, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି 1024 GB। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, 1 MB କାହା ସହିତ ସମାନ, ନା 1 MB 1024 KB ସହିତ ସମାନ। ତ ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, 1 MB ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 1024 KB। ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପୋର୍ଟ ଇଜ୍ ୟୁଜ୍ ଟୁ। ତ ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପୋର୍ଟଟା କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ କମ୍ୟୁନିକେଟ୍ ୱିଥ୍ ହାର୍ଡ ଡିସ୍କ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଡାଉନଲୋଡ୍ ଫାଇଲ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ସି କମ୍ୟୁନିକେଟ୍ ୱିଥ୍ ଅଦର କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ସ, ନା ଅପ୍ସନ୍ ଡି ନନ୍ ଅଫ୍ ଦି ଏଭବ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପୋର୍ଟଟା କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, କମ୍ୟୁନିକେଟ୍ ୱିଥ୍ ଅଦର କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ସ, ଅନ୍ୟ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ ସହିତ କମ୍ୟୁନିକେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପୋର୍ଟର ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ। ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପୋର୍ଟ ଇଜ୍ ୟୁଜ୍ ଟୁ କମ୍ୟୁନିକେଟ୍ ୱିଥ୍ ଅଦର କମ୍ପ୍ୟୁଟର୍ ପେରିଫେରାଲ୍ସ, ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଏନାଦର ଟର୍ମ ଫର୍ ମେନ୍ ମେମୋରି। ତ ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ମେନ୍ ମେମୋରି ଅଟେ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ହାର୍ଡ ଡିସ୍କ, ଅପ୍ସନ୍ ବି ରୋମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଫ୍ଲପି ଡିସ୍କ, ଅପ୍ସନ୍ ଡି ରାମ୍। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ମେନ୍ ମେମୋରି, ଆମେ ଆଗରୁ ଜାଣିଛେ ରାମ୍ ବା ରାଣ୍ଡମ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ମେମୋରି ହେଉଛି ମେନ୍ ମେମୋରି। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଡି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଦ ମୋଷ୍ଟ ଆଡ଼ଭାନ୍ସଡ଼୍ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ରୋମ୍ ଇଜ୍। ଦେଖନ୍ତୁ, ରୋମ୍ ବା ରେଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରିର ମୋଷ୍ଟ ଆଡ଼ଭାନ୍ସଡ଼୍ ଫର୍ମଟା କେଉଁଟି, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ପି ରୋମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବି ରାମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଡବଲ୍ ଇ ପି ରୋମ୍, ଅପ୍ସନ୍ ଡି କ୍ୟାସେ ମେମୋରି। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି କ'ଣ ହେବ, ଏଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ରୋମ୍ ବା ରେଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରିର ମୋଷ୍ଟ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଫର୍ମ ଅଟେ। ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଅପ୍ସନ୍ ସି ଡବଲ୍ ଇ ପି ରୋମ୍। ଡବଲ୍ ଇ ପି ରୋମ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲି ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରେଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରି। ତ ଅପ୍ସନ୍ ସି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍। ନେକ୍ସଟ୍, ଡବଲ୍ ଇ ପି ରୋମ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡସ୍ ଫର୍। ଡବଲ୍ ଇ ପି ରୋମ୍ର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମଟା କ'ଣ, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକାଲି ଇରେଜେବୁଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମେବୁଲ୍ ରିଡ୍ ଓନ୍ଲି ମେମୋରି, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲି
इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ऑप्शन सी इलेक्ट्रिकली एनेबल्ड प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉनिकली एनेबल्ड प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, डबल इपी रोम अर्थ कौन, डबल इपी रोम अर्थ हो इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, तो ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट कंप्यूटर वायरस इज अ डैश, तो कंप्यूटर वायरसटा गोटे कौन, ऑप्शन ए हार्डवेयर, ऑप्शन बी सॉफ्टवेयर, ऑप्शन सी बैक्टीरिया, ऑप्शन डी फ्रीवेयर। तो राइट आंसर टी कौन है, कंप्यूटर वायरसटा गोटे कौन ना कंप्यूटर वायरसटा गोटे हूँ सॉफ्टवेयर, तो ऑप्शन बी है राइट आंसर, कंप्यूटर वायरस इज ए सॉफ्टवेयर, ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आइटम्स इज नॉट यूज्ड इन लोकल एरिया नेटवर्क्स, तो एगुड़िक मध्य क्योंटी लोकल एरिया नेटवर्क रे व्यवहार हो न थाए, ऑप्शन ए कंप्यूटर्स, ऑप्शन बी मॉडेम, ऑप्शन सी प्रिंटर, ऑप्शन डी केबल। तो राइट आंसर कौन है, एगुड़िक मध्य क्योंटी लोकल एरिया नेटवर्क रे व्यवहार हो न थाए, आम जाने जे कंप्यूटर्स प्रिंटर एवं केबल ए तीनोटी लोकल एरिया नेटवर्क रे व्यवहार हो थाए कि मॉडेमटा व्यवहार हो न थाए, तो ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट ए किलोबाइट ऑल्सो रेफर टू एच के बी इज इक्वल टू, तो वन किलोबाइट कहा सहित समान, ऑप्शन ए 1000 बाइट्स, ऑप्शन बी 1024 बाइट्स, ऑप्शन सी 2048 बाइट्स, ऑप्शन डी 512 बाइट्स। तो राइट आंसर टी कौन है, वन किलोबाइट कहा सहित समान ना 1024 बाइट्स सहित समान, ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मेमोरी इज वोलाटाइल, तो एगुड़िक मध्य क्यों मेमोरी टी वोलाटाइल अटे, ऑप्शन ए रैम, ऑप्शन बी रोम, ऑप्शन सी ईपी रोम, ऑप्शन डी पी रोम। तो राइट आंसर टी कौन है, एगुड़िक मध्य क्यों मेमोरी टी वोलाटाइल अटे, तो आम जाने रैम बा रैंडम एक्सेस मेमोरी होची वोलाटाइल मेमोरी, तो ऑप्शन ए है राइट आंसर, रैंडम एक्सेस मेमोरी इज वोलाटाइल, ऑप्शन ए है राइट आंसर। नेक्स्ट द ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज, देखो ऑपरेटिंग सिस्टमटा कौन मैनेज करता है, ऑप्शन ए मेमोरी, ऑप्शन बी प्रोसेसर, ऑप्शन सी डिस्क एंड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। तो राइट आंसर टी कौन है, देखो ऑपरेटिंग सिस्टमटा मेमोरी प्रोसेसर डिस्क एंड इनपुट आउटपुट डिवाइस सबुतक मैनेज करता है, तो ऑप्शन डी है राइट आंसर ऑल ऑफ द अबव। इन हाउ मेनी जेनेरेसन ए कंप्यूटर कैन बी क्लासीफाएड, तो कंप्यूटरटा को केतोटी जेनेरेसन भाग कर, ऑप्शन ए तीनोटी जेनेरेसन, ऑप्शन बी चारोटी, ऑप्शन सी पांचोटी, ऑप्शन डी छोटी, ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, कंप्यूटर को केतोटी जेनेरेसन भाग कर, पांचोटी जेनेरेसन भाग कर, फर्स्ट जेनेरेसन, सेकेंड जेनेरेसन, थर्ड जेनेरेसन, फोर्थ जेनेरेसन एवं फिफ्थ जेनेरेसन। तो कंप्यूटर कैन बी क्लासीफाएड इन फाइव जेनेरेसन, ऑप्शन सी है राइट आंसर। फिफ्थ जेनेरेसन कंप्यूटर्स आर बेस्ड ऑन, देखो फिफ्थ जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक कहा उपरे आधारित, ऑप्शन ए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऑप्शन बी प्रोग्रामिंग इंटेलिजेंस, ऑप्शन सी सिस्टम नॉलेज, ऑप्शन डी VVLSI, ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, फिफ्थ जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक कहा उपरे आधारित ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उपरे आधारित, ऑप्शन ए है राइट आंसर, फिफ्थ जेनेरेसन कंप्यूटर्स आर बेस्ड ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऑप्शन ए है राइट आंसर। फर्स्ट जेनेरेसन ऑफ कंप्यूटर वाज बेस्ड ऑन व्हिच टेक्नोलॉजी, देखो फर्स्ट जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक क्यों टेक्नोलॉजी उपरे आधारित, ऑप्शन ए ट्रांजिस्टर, ऑप्शन बी LSI, ऑप्शन सी VLSI, ऑप्शन डी वैक्यूम ट्यूब, ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, प्रथम जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक क्यों टेक्नोलॉजी उपरे आधारित ना वैक्यूम ट्यूब उपरे आधारित, ऑप्शन डी है राइट आंसर, फर्स्ट जेनेरेसन ऑफ कंप्यूटर वाज बेस्ड ऑन वैक्यूम ट्यूब, ऑप्शन डी है राइट आंसर। माइक्रोप्रोसेसर वाज इंट्रोड्यूस्ड इन व्हिच जेनेरेसन ऑफ कंप्यूटर, देखो कंप्यूटर क्यों जेनेरेसन रे माइक्रोप्रोसेसरटा इंट्रोड्यूस होता, ऑप्शन ए सेकंड जेनेरेसन, ऑप्शन बी फोर्थ जेनेरेसन, ऑप्शन सी बोथ ए एंड बी, ऑप्शन डी थर्ड जेनेरेसन, ऑप्शन ई ऑल ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, माइक्रोप्रोसेसरटा कंप्यूटर क्यों जेनेरेसन रे इंट्रोड्यूस होता, तो ऑप्शन बी है राइट आंसर फोर्थ जेनेरेसन रे, माइक्रोप्रोसेसर वाज इंट्रोड्यूस्ड इन फोर्थ जेनेरेसन ऑफ कंप्यूटर, ऑप्शन बी है राइट आंसर। सेकेंड जेनेरेसन कंप्यूटर्स आर मेड अप, देखो सेकेंड जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक क्यों गठित, ऑप्शन ए वैक्यूम ट्यूब, ऑप्शन बी ट्रांजिस्टर, ऑप्शन सी LSI, ऑप्शन डी VLSI, ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस। तो राइट आंसर टी कौन है, सेकेंड जेनेरेसन कंप्यूटर गुड़ाक क्यों गठित ना ट्रांजिस्टर गठित, ऑप्शन बी है राइट आंसर, सेकेंड जेनेरेसन कंप्यूटर्स आर मेड अप ट्रांजिस्टर, ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मेमोरी इज नॉन वोलाटाइल, तो ए मेमोरी गुड़िक मध्य क्यों मेमोरीटा नॉन वोलाटाइल अटे, ऑप्शन ए एस रैम, ऑप्शन बी डी रैम, ऑप्शन सी रोम, ऑप्शन डी
ऑल ऑफ द अबव ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर कौन है एगुड़ी मध्यरु केउटी नॉन वोलेटाइल अटे आम आगुरी जानी रोम बा रीड ओनली मेमोरीटा नॉन वोलेटाइल अटे ऑप्शन सी हे राइट आंसर रोम बा रीड ओनली मेमोरीटा नॉन वोलेटाइल अटे। नेक्स्ट GUI stands for तो GUI रो अर्थ कौन ऑप्शन ए ग्राफ यूज इंटरफेस ऑप्शन बी ग्राफिकल यूनिवर्सल इंटरफेस ऑप्शन सी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ऑप्शन डी ग्राफिकल यूनिक इंटरफेस ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन है GUI रो फुल फॉर्म टा कौन GUI रो फुल फॉर्म है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ऑप्शन सी है राइट आंसर मन रखु GUI रो अर्थ है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ऑप्शन सी है राइट आंसर। एनी डाटा और इंस्ट्रक्शन एंटर्ड इनटू द मेमोरी ऑफ ए कंप्यूटर इज कंसीडर्ड एज देखो कौन सी डाटा किंबा इंस्ट्रक्शन जहाँकि कंप्यूटर मेमोरी को एंटर्ड करी ताहा को आमे कौन कही था ऑप्शन ए स्टोरेज ऑप्शन बी आउटपुट ऑप्शन सी इनपुट ऑप्शन डी इनफॉर्मेशन ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन है कौन सी डाटा किंबा इंस्ट्रक्शन जहाँ कंप्यूटर मेमोरी को एंटर करी ताहा को कौन कहुए ताहा इनपुट बोली कही था तो ऑप्शन सी है राइट आंसर। एनी डाटा और इंस्ट्रक्शन एंटर्ड इनटू द मेमोरी ऑफ ए कंप्यूटर इज कंसीडर्ड एज इनपुट ऑप्शन सी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज तो एगुड़ी को मध्यरु केउटी गोटी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज नुह ऑप्शन ए रेड हैट लिनक्स ऑप्शन बी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ऑप्शन सी एडोब पेज मेकर ऑप्शन डी ओपन ऑफिस ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन है एगुड़ी मध्य केउटी गोटे आप्लिकेसन सफ्टवेयर पैकेज नुह देखो तो आम आगुरी जानी जे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एडोब पेज मेकर एवं ओपन ऑफिस ए तीनोटी गोटे गोटे आप्लिकेसन सफ्टवेयर पैकेज किंतु रेड हैट लिनक्सटा गोटे आप्लिकेसन सफ्टवेयर पैकेज नुह तो ऑप्शन ए हेब राइट आंसर रेड हैट लिनक्स इज नॉट एन आप्लिकेसन सफ्टवेयर पैकेज ऑप्शन ए हेब राइट आंसर। क्लास को गोटे लाइक निश्चय करंतु एवं चैनल को सब्सक्राइब कर रखंतु। नेक्स्ट देखंतु एन एरर इज ऑल्सो नोन एज तो गोटे एरर को आउ कौन कहा जाए ऑप्शन ए बग ऑप्शन बी डीबग ऑप्शन सी कर्सर ऑप्शन डी आइकन ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन है तो एरर को बग बोली कहा जाए तो ऑप्शन ए हेब राइट आंसर एन एरर इज ऑल्सो नोन एज बग ऑप्शन ए हेब राइट आंसर। नेक्स्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इज एन एग्जांपल ऑफ तो देखंतु माइक्रोसॉफ्ट वर्ड गोटे कौन ऑप्शन ए एन ऑपरेटिंग सिस्टम ऑप्शन बी प्रोसेसिंग डिवाइस ऑप्शन सी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ऑप्शन डी एन इनपुट डिवाइस ऑप्शन ई सिस्टम सॉफ्टवेयर तो राइट आंसर टी कौन है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड गोटे कौन ना माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है गोटे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो ऑप्शन सी है राइट आंसर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड इज एन एग्जांपल ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ऑप्शन सी है राइट आंसर। नेक्स्ट ग्राफिकल फिक्चर्स दैट रिप्रेजेंट एन ऑब्जेक्ट लाइक फाइल फोल्डर एटसेट्रा आर देखो गोटे ग्राफिकल फिक्चर जहाँकि कौन रिप्रेजेंट करे गोटे फाइल किंबा फोल्डर को रिप्रेजेंट करी थाए तो ताहाकु कौन कहा जाए ऑप्शन ए टास्क बार ऑप्शन बी विंडोज ऑप्शन सी आइकन्स ऑप्शन डी डेस्कटॉप ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन है गोटे ग्राफिकल फिक्चर जहाँकि गोटे फाइल किंबा फोल्डर को रिप्रेजेंट करी थाए ताकु कौन कहा जाए ताकु आइकन्स बोली कहा जाए ऑप्शन सी है राइट आंसर ग्राफिकल फिक्चर्स दैट रिप्रेजेंट एन ऑब्जेक्ट लाइक फाइल फोल्डर एटसेट्रा आर आइकन्स ऑप्शन सी है राइट आंसर। नेक्स्ट द जीरो एंड वन इन द बाइनरी नंबरिंग सिस्टम आर कॉल्ड बाइनरी डिजिट्स और देखंतु आमे जानी जे जीरो एवं वन को बाइनरी नंबरिंग सिस्टम रे बाइनरी डिजिट्स बोली कहा जाए एहा को आउ कौन कहा जाए ऑप्शन ए बाइट्स ऑप्शन बी किलोबाइट्स ऑप्शन सी डेसिमल बाइट्स ऑप्शन डी बिट्स ना ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर टी कौन आमे जानी ऑलरेडी जे जीरो एवं वन को बाइनरी डिजिट्स बोली कहा जाए यहाँ को आउ कौन कहा जाए यहाँ को बिट्स बोली मध्य कहा जाए था तो ऑप्शन डी है राइट आंसर द जीरो एंड वन इन द बाइनरी नंबरिंग सिस्टम आर कॉल्ड बाइनरी डिजिट्स और बिट्स ऑप्शन डी है राइट आंसर। नेक्स्ट द आईसी चिप यूज्ड इन कंप्यूटर्स इज मेड अप देखो आम ऑलरेडी जानी जे कंप्यूटर में आईसी चिप गुड़ाक व्यवहार होता है तो से आईसी चिप गुड़ाक क्यों गठित ऑप्शन ए कोमियम ऑप्शन बी आयन ऑक्साइड ऑप्शन सी सिलिका ऑप्शन डी सिलिकॉन ऑप्शन ई नॉन ऑफ दिस तो राइट आंसर कौन है आईसी चिप गुड़ाक क्यों गठित ना सिलिकॉन रे गठित तो ऑप्शन डी है राइट आंसर द आईसी चिप यूज्ड इन कंप्यूटर्स इज मेड ऑफ सिलिकॉन ऑप्शन डी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ऑपरेटिंग सिस्टम इज प्रोड्यूस्ड बाय आईबीएम तो एगुड़ी मध्य केउटी आईबीएम द्वारा प्रोड्यूस होता गोटे ऑपरेटिंग सिस्टम अटे ऑप्शन ए ओएस टू ऑप्शन बी विंडोज ऑप्शन सी डॉस ऑप्शन डी
यूनिक्स। तो राइट आंसर कौन है एगुड़िक मध्य क्योंटी आईबीएम रोटे ऑपरेटिंग सिस्टम अटे। तो ऑप्शन ए हे राइट आंसर ओएस टू। ओएस टू हो आईबीएम रोटे ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑप्शन ए हे राइट आंसर। नेक्स्ट द प्रोसेसर व्हिच परफॉर्म्स एरिथमेटिकल एंड लॉजिकल ऑपरेशन इज कॉल्ड। देखो जो प्रोसेसर टा एरिथमेटिकल एवं लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करिथाय ताहाकु कोन कहा जाय। ऑप्शन ए कंट्रोल, ऑप्शन बी एएलयू, ऑप्शन सी रजिस्टर, ऑप्शन डी कैशे मेमोरी। तो राइट आंसर टी कोन हेबो एगुडी को मध्यरु केउटी गुटी एमितिका प्रोसेसर जहाकी एरिथमेटिकल एवं लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करिथाय। तो राइट आंसर टी ऑप्शन बी एएलयू। एएलयू रो अर्थ होउची एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। द प्रोसेसर व्हिच परफॉर्म्स एरिथमेटिकल एंड लॉजिकल ऑपरेशन इज कॉल्ड एएलयू। ऑप्शन बी हेबो राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग वाज द फर्स्ट इंटेल प्रोसेसर इंट्रोड्यूस्ड। तो एगुड़िक मध्य क्योंटी फर्स्ट इंटेल प्रोसेसर इंट्रोड्यूस्ड। ऑप्शन ए 3080, ऑप्शन बी 4004, ऑप्शन सी 8080, ऑप्शन डी 8086। तो राइट आंसर टी कौन है एगुड़िक मध्य क्योंटी फर्स्ट इंटेल प्रोसेसर इंट्रोड्यूस्ड। तो ऑप्शन बी है राइट आंसर 4004। 4004 वाज द फर्स्ट इंटेल प्रोसेसर इंट्रोड्यूस्ड। ऑप्शन बी है राइट आंसर। नेक्स्ट व्हिच नेटवर्क प्रोटोकॉल इज यूज टू सेंड ईमेल। तो ईमेल पठाइबापी क्यों नेटवर्क प्रोटोकॉलटा व्यवहार करा जाए। ऑप्शन ए FTP, ऑप्शन बी SSH, ऑप्शन सी POP3, ऑप्शन डी SMTP, ऑप्शन ई नन ऑफ दिज। तो राइट आंसर टी कौन है क्यों नेटवर्क प्रोटोकॉलटा ईमेल पठाइबापी व्यवहार करा जाए। तो राइट आंसर टी ऑप्शन डी SMTP। SMTP रो अर्थ है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉलटा ईमेल पठाइबापी व्यवहार करा जाए। ऑप्शन डी हेबो राइट आंसर। नेक्स्ट व्हेन वाज द फर्स्ट ईमेल सेंट। तो प्रथम ईमेलटा केबे पठा जाइतिला। ऑप्शन ए 1963, ऑप्शन बी 1969, ऑप्शन सी 1971, ऑप्शन डी 1974। तो राइट आंसर टी कौन है प्रथम ईमेलटा केबे पठा जाइतिला। तो राइट आंसर टी ऑप्शन सी 1971, 1971 प्रथम ईमेलटा पठा जाइतिला। ऑप्शन सी हेबो राइट आंसर। नेक्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ डेस्क सॉफ्टवेयर। तो ऑपरेटिंग सिस्टमटा गोटे क्यों प्रकार सॉफ्टवेयर अटे। ऑप्शन ए कम्युनिकेशन, ऑप्शन बी एप्लीकेशन, ऑप्शन सी सिस्टम, ऑप्शन डी वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। तो राइट आंसर टी कौन है ऑपरेटिंग सिस्टमटा गोटे क्यों प्रकार सॉफ्टवेयर अटे। तो ऑपरेटिंग सिस्टमटा गोटे सिस्टम सॉफ्टवेयर अटे। ऑप्शन सी हेबो राइट आंसर। ऑपरेटिंग सिस्टम इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर। ऑप्शन सी हेबो राइट आंसर। F1 F1 रो व्यवहार आम के लिए करवा ओपन्स द हेल्प मेन्यू। हेल्प मेन्यू पर आम F1 रो व्यवहार करवा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस F1 शो और हाइड मेन्यू ऑप्शन इन एक्सेल एंड वर्ड। एक्सेल एवं वर्ड रे मेन्यू ऑप्शन को शो किंबा हाइड करने आम कंट्रोल प्लस F1 सर्टकट की व्यवहार करवा। नेक्स्ट F1 इन क्रोम। तो क्रोम्रे F1 रो व्यवहार कौन ना ओपन क्रोम सपोर्ट। तो क्रोम्रे क्रोम सपोर्ट ओपन करने आम F1 रो व्यवहार करवा। नेक्स्ट F2 F2 रो व्यवहार आम कौन पाई करिबा ना रिनेम ए फाइल इन विंडोज एक्सप्लोरर। तो विंडोज एक्सप्लोरर रे गोटे फाइल को रिनेम करिबा पाई आम F2 रो व्यवहार करिबा। F2 रो व्यवहार आउ कौन पाई करिबा ना एडिट द एक्टिव सेल इन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल रे एक्टिव सेल को एडिट करिबा पाई मध्य आम F2 रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस F2 सो चे प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू पाई आम कंट्रोल प्लस F2 सर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस F2 ओपन द डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी इन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस रे डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी को ओपन करने आम ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस F2 सर्टकट की व्यवहार करवा। नेक्स्ट F3 F3 रो व्यवहार कौन पाई करा जाए ना ओपन द सर्च फंक्शन। सर्च फंक्शन ओपन करने आम F3 रो व्यवहार करवा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस F3 शिफ्ट प्लस F3 टा कौन अलाउज यू टू चेंज द फॉन्ट स्टेट इन वर्ड बिटवीन अपर एंड लोअर केस लेटर्स। नेक्स्ट F4 देखो ऑल्ट प्लस F4 ऑल्ट प्लस F4 सर्टकट की व्यवहार कौन पाई करा जाए ना क्लोजेस द एक्टिव विंडो। एक्टिव विंडो को क्लोज करिबा पाई ऑल्ट प्लस F4 सर्टकट की व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट F5 रो व्यवहार कौन पाई करा जाए रिफ्रेश द इंटरनेट ब्राउजर। इंटरनेट ब्राउजर को रिफ्रेश करिबा पाई F5 रो व्यवहार करा जाए। स्टार्ट द स्लाइड शो इन पावर पॉइंट। पावर पॉइंट रे स्लाइड शो स्टार्ट करिबा पाई मध्य F5 रो व्यवहार करा जाए। ओपन्स फाइंड एंड रिप्लेस इन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एंड अदर प्रोग्राम। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एवं अन्य प्रोग्राम गुड़ी करे फाइंड एंड रिप्लेस पाई F5 रो व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस F5 तो कंट्रोल प्लस F5 कौन पाई रिप्लेस द ब्राउजर ऑल्सो क्लियरिंग द कैशे मेमोरी। नेक्स्ट F6 कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F6 अलाउ यू टू
इजिली स्विच बिटवीन वार्ड डॉक्यूमेंट्स। तो वार्ड डॉक्यूमेंट मध्य सहजरे स्विच करने कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F6 शॉर्टकट की व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट F6 प्लेसेस द कर्सर इन द ब्राउजर्स एड्रेस बार। तो ब्राउजर्स एड्रेस बार रे कर्सर आने F6 व्यवहार करा जाए। पेज टर्निंग इन स्प्लिट स्क्रीन इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रे पेज टर्निंग पाई मध्य F6 व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट F7 F7 व्यवहार कौन पाई करा जाए, परफॉर्म्स ए स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक इन वर्ड। तो ग्रामर चेक किंबा स्पेलिंग चेक पाई F7 व्यवहार करा जाए। F8 व्यवहार कौन पाई करा जाए, सिलेक्ट टेक्स्ट इन वर्ड। तो सिलेक्ट टेक्स्ट पाई F8 व्यवहार करा जाए। F8 व्हेन टर्निंग ऑन द कंप्यूटर ओपन्स फेल सेफ मोड, ओपन्स फेल सेफ मोड। F9 अपडेट ए वार्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वार्ड डॉक्यूमेंट को अपडेट करने F9 व्यवहार करा जाए। सेंड और रिसीव ईमेल्स इन आउटलुक। तो आउटलुक रे ईमेलटा सेंड किंबा रिसीव करने F9 व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट F10 कंट्रोल प्लस F10 मैक्सिमाइज द विंडो इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रे विंडो को मैक्सिमाइज करने कंट्रोल प्लस F10 शॉर्टकट की व्यवहार करवा। मन रखु माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रे विंडो को मैक्सिमाइज करने कंट्रोल प्लस F10 शॉर्टकट की व्यवहार करवा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस F10 डज द सेम एज राइट क्लिक। तो शिफ्ट प्लस F10 टा किपरि भाबे काम करे, ना राइट क्लिक भाव में शिफ्ट प्लस F10 टा काम करि थाए। F11 एक्टिवेट्स और डीएक्टिवेट्स द फुल स्क्रीन मोड। तो फुल स्क्रीन मोड को एक्टिवेट किंबा डीएक्टिवेट करने आम F11 व्यवहार करवा। शिफ्ट प्लस F11 एड ए न्यू स्प्रेडशीट इन एक्सेल। तो एक्सेल रे गोटे न्यू स्प्रेडशीट एड करने आम शिफ्ट प्लस F11 व्यवहार करवा। F12 ओपन सेफ एच इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रे सेफ एच पाई F12 व्यवहार करवा। कंट्रोल प्लस F12 ओपन ए वर्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन करने कंट्रोल प्लस F12 शॉर्टकट की व्यवहार करवा। शिफ्ट प्लस F12 सेव ए वर्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट को सेव करने शिफ्ट प्लस F12 व्यवहार करवा। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F12 प्रिंट ए वर्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F12 शॉर्टकट की व्यवहार करवा। एवं F1 रु F12 पर्यंत सबुतक शॉर्टकट की शीघ्र गोटे थर रिवाइज करदे। तो देखु F1 ओपन्स द हेल्प मेन्यू। कंट्रोल प्लस F1 शो और हाइड मेन्यू ऑप्शन इन एक्सेल एंड वर्ड। F1 इन क्रोम ओपन क्रोम सपोर्ट। F2 रिनेम ए फाइल इन विंडोज एक्सप्लोरर एवं एडिट द एक्टिव सेल इन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल रे एक्टिव सेल को एडिट करने विंडोज एक्सप्लोरर रे रिनेम करने F2 रो व्यवहार करवा। कंट्रोल प्लस F2 सोच ए प्रिंट प्रिव्यू। प्रिंट प्रिव्यू पाई कंट्रोल प्लस F2। ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस F2 ओपन द डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी इन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस रे डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी ओपन करने ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस F2 रो व्यवहार करवा। F3 ओपन्स द सर्च फंक्शन। शिफ्ट प्लस F3 अलाउज यू टू चेंज द फॉन्ट स्टेट इन वर्ड बिटवीन अपर एंड लोअर केस लेटर्स। ऑल्ट प्लस F4 क्लोजेस द एक्टिव विंडो। एक्टिव विंडो को क्लोज करने ऑल्ट प्लस F4। F5 रिफ्रेश द इंटरनेट ब्राउजर। इंटरनेट ब्राउजर रिफ्रेश करने F5। स्टार्ट द स्लाइड शो इन पावर पॉइंट। पावर पॉइंट रे स्लाइड शो स्टार्ट करने F5। ओपन्स फाइंड एंड रिप्लेस इन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एंड अदर प्रोग्राम। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एवं अन्य प्रोग्राम गुड़िक फाइंड एंड रिप्लेस पाई F5। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस F5 रिफ्रेश द ब्राउजर ऑल्सो क्लियरिंग द कैशे मेमोरी। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F6 अलाउज यू टू इजिली स्विच बिटवीन वर्ड डॉक्यूमेंट्स। तो वर्ड डॉक्यूमेंट मध्य सहजरे स्विच करने कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F6। नेक्स्ट F6 प्लेसेस द कर्सर इन द ब्राउजर्स एड्रेस बार एवं आउ कौन पेज टर्निंग इन स्प्लिट स्क्रीन इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। नेक्स्ट F7 परफॉर्म्स ए स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक इन वर्ड। तो ग्रामर एवं स्पेलिंग चेक पाई F7। F8 सिलेक्ट टेक्स्ट इन वर्ड। F8 व्हेन टर्निंग ऑन द कंप्यूटर ओपन्स फेल सेफ मोड। F9 अपडेट ए वर्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट को अपडेट करने एवं आउ कौन सेंड और रिसीव ईमेल्स इन आउटलुक। तो आउटलुक रे गोटे ईमेलटा सेंड किंबा रिसीव करने F9 व्यवहार करवा। कंट्रोल प्लस F10 मैक्सिमाइज द विंडो इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रे विंडो को मैक्सिमाइज करने कंट्रोल प्लस F10 व्यवहार करवा। शिफ्ट प्लस F10 डज द सेम एज राइट क्लिक। तो शिफ्ट प्लस F10 टा किपरि भाबे काम करे, राइट क्लिक भाव में काम करिथाय। नेक्स्ट F11
एक्टिवेट और डीएक्टिवेट द फुल स्क्रीन मोड, तो फुल स्क्रीन मोड को एक्टिवेट किंबा डीएक्टिवेट करिबा पई F11 रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस F11, एड ए न्यू स्प्रेडशीट इन एक्सेल, तो एक्सेल रे गोटे नुआ स्प्रेडशीट एड करिबा पई शिफ्ट प्लस F11। नेक्स्ट F12, ओपन सेव एज इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, कंट्रोल प्लस F12 ओपन ए वर्ड डॉक्यूमेंट, शिफ्ट प्लस F12 सेव ए वर्ड डॉक्यूमेंट, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F12 प्रिंट ए वर्ड डॉक्यूमेंट। तो गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन करने कंट्रोल प्लस F12, सेव करने शिफ्ट प्लस F12 एवं गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट प्रिंट करने कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F12 रो व्यवहार करवा। कंट्रोल प्लस F4, कंट्रोल प्लस F4 शॉर्टकट की व्यवहार केते बेले करा जाए ना क्लोजेस विंडो इन ए प्रोग्राम, तो गोटे प्रोग्राम रे विंडो को क्लोज करने कंट्रोल प्लस F4 शॉर्टकट की व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट Alt प्लस F4 क्लोजेस करंट ओपन प्रोग्राम, जो प्रोग्रामा करेन्टली ओपन अच्छी ताहा को क्लोज करने Alt प्लस F4 शॉर्टकट की व्यवहार करा जाए। Alt प्लस F4 क्लोजेस करंट ओपन प्रोग्राम। नेक्स्ट F2 तो आम जाने रिनेम F2 व्यवहार करा जाए। F3 कौन पाई ना फाइंड पाई F3। नेक्स्ट F4 ओपन्स द ड्राइव सिलेक्शन व्हेन ब्राउजिंग, तो ब्राउजिंग समय रे ओपन्स द ड्राइव सिलेक्शन पाई आम F4 रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट F5 तो आम जाने जे रिफ्रेश पाई F5 रो व्यवहार करा जाए। Alt प्लस Tab स्विचेस फ्रॉम वन ओपन एप्लीकेशन टू एनदर ओपन एप्लीकेशन, तो गोटे ओपन एप्लीकेशन रु आउ गोटे ओपन एप्लीकेशन को जीबा पाई बा स्विच करिबा पाई आम Alt प्लस Tab शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट Alt प्लस शिफ्ट प्लस Tab, तो Alt प्लस शिफ्ट प्लस Tab टा कौन स्विचेस बैकवर्ड्स बिटवीन ओपन एप्लीकेशन, स्विचेस बैकवर्ड्स बिटवीन ओपन एप्लीकेशन पाई Alt प्लस शिफ्ट प्लस Tab शॉर्टकट की व्यवहार करा जाए। Alt प्लस प्रिंट स्क्रीन क्रिएट स्क्रीनशॉट फॉर करंट प्रोग्राम, तो जो प्रोग्रामा करेन्टली ओपन थी तहार स्क्रीनशॉट पाई Alt प्लस प्रिंट स्क्रीन रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस Alt प्लस डिलीट ओपन्स विंडोज टास्क मैनेजर और रिबोट, देखंतु विंडोज टास्क मैनेजर ओपन करिबा पाई किमा रिबोट करिबा पाई कंट्रोल प्लस Alt प्लस डिलीट शॉर्टकट की व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस एस्केप ब्रिंग्स अप स्टार्ट मेन्यू, तो स्टार्ट मेन्यू पाई कंट्रोल प्लस एस्केप। नेक्स्ट Alt प्लस एस्केप स्विचेस बिटवीन आप्लिकेशन एंड टास्क बार, तो टास्क बार रे आप्लिकेशन मध्य स्विच करने Alt प्लस एस्केप रो व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट कंट्रोल सहित प्लस की, कंट्रोल प्लस प्लस की ऑटोमेटिकली एडजस्ट वेथ ऑफ ऑल कॉलम्स इन विंडोज एक्सप्लोरर, देखंतु विंडोज एक्सप्लोरर रे जो कॉलम गुड़ाक अच्छी तहार वेथ को ऑटोमेटिकली एडजस्ट करने कंट्रोल सहित प्लस की रो व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट Alt प्लस एंटर ओपन प्रॉपर्टीज विंडो ऑफ सिलेक्टेड आइकन और प्रोग्राम, तो देखंतु जो आइकन किंवा जो प्रोग्राम को हमें सिलेक्ट करितिबा तहार प्रॉपर्टीज विंडो पाई हमें Alt प्लस एंटर शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस F10, तो शिफ्ट प्लस F10 टा किपरि काम करे ना राइट क्लिक भाबरे शिफ्ट प्लस F10 शॉर्टकट की टा काम करिथाय। शिफ्ट प्लस डिलीट डिलीट सिलेक्टेड प्रोग्राम्स और फाइल्स परमानेंटली, जदि आमको कोनोसी प्रोग्राम किंबा फाइल को परमानेंटली डिलीट करिवार अछि त हमें शिफ्ट प्लस डिलीट शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। कंट्रोल प्लस N स्टार्ट्स ए न्यू नोट, तो गोटे न्यू नोट स्टार्ट करने हमें कंट्रोल प्लस N शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस O ओपन से रिसेंटली यूज नोट, तो जो नोटा रिसेंटली यूज करिथिबा ताहाकु ओपन करने हमें कंट्रोल प्लस O शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। क्लास को गोटे लाइक निश्चय करंतु, सांगसाथी मानंको सहित शेयर करी चैनल को सब्सक्राइब करी रखंतु, एहार वीडियो पाइबा पई डिस्क्रिप्शन रे थिबा लिंक को क्लिक करी टेलीग्राम चैनल रे जॉइन हो जांतु, सेठारे आपण माने समस्त क्लास रे पीडीएफ पाई पारिबे। नेक्स्ट देखंतु कंट्रोल प्लस S सेव चेंजेस टू ए नोट, सेव चेंजेस टू ए नोट पई आमे कंट्रोल प्लस S शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। कंट्रोल प्लस P प्रिंट्स ए नोट, तो गोटे नोट को प्रिंट करिबा पई आमे कंट्रोल प्लस P रो व्यवहार करिबा। Alt प्लस F4 क्लोजेस ए नोट एंड इट्स जर्नल विंडो, तो गोटे नोट एवं तहार जर्नल विंडो को क्लोज करने आम Alt प्लस F4 शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस Z, देखंतु कंट्रोल प्लस Z टा अंडो पाई व्यवहार करा जाए एवं कंट्रोल प्लस Y टा रेडो पाई, मन रखिबे जे अंडो पाई कंट्रोल प्लस Z एवं रेडो पाई कंट्रोल प्लस Y। नेक्स्ट एस्केप, एस्केप टा कौन पाई व्यवहार करा जाए ना कैंसल ए सिलेक्शन, तो जोटा आम सिलेक्ट करितिबा तो से सिलेक्शन को कैंसल करिबा पाई एस्केप रो व्यवहार करा जाए। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस F स्टार्ट ए सर्च टूल, तो सर्च टूल पाई कंट्रोल प्लस F शॉर्टकट की व्यवहार करिबा। नेक्स्ट F1 हेउची यूनिवर्सल हेल्प, तो हेल्प पाई आम F1 रो व्यवहार करिबा। Alt प्लस F
फाइल मेन्यू ऑप्शन इन करंट प्रोग्राम तो जो प्रोग्राम टा ओपन थिबो सेई करंट प्रोग्राम रे फाइल मेन्यू ऑप्शन पई हमें ऑल्ट प्लस एफ शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट ऑल्ट प्लस ई एडिट्स मेन्यू इन करंट प्रोग्राम तो करंट प्रोग्राम रे एडिट मेन्यू पई ऑल्ट प्लस ई। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस ए तो कंट्रोल प्लस ए हेउची सिलेक्ट ऑल टेक्स्ट सबतक टेक्स्ट को सिलेक्ट करबा पई हमें कंट्रोल प्लस ए शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस एक्स तो कंट्रोल प्लस एक्स टा कौन कट्स द सिलेक्टेड आइटम तो जो आइटम को सिलेक्ट करथिबा ताहा को कट करबा कंट्रोल प्लस एक्स शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस सी कॉपीज द सिलेक्टेड आइटम जो आइटम को हमें सिलेक्ट करथिबा ताहा को कॉपी करबा कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस वी हेउची पेस्ट कॉपीड आइटम जो आइटम को हमें कॉपी करथिबा ताहा को पेस्ट करबा कंट्रोल प्लस वी शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। तो मन रखंतु कट पई कंट्रोल प्लस एक्स कॉपी पाई कंट्रोल प्लस सी एवं पेस्ट पाई कंट्रोल प्लस वी। नेक्स्ट होम की टा कौन टेक्स्ट द यूजर टू द बिगिनिंग ऑफ द करंट लाइन जो लाइन रे थिबा से लाइन रो आरंभ को जिबा को हेले हमें होम की को प्रेस करिबा। नेक्स्ट एंड की टा कौन टेक्स्ट द यूजर टू द एंड ऑफ द करंट लाइन तो जो लाइन रे थिबा से लाइन रो शेष को जिबा को हेले हमें एंड की को प्रेस करिबा। तो मन रखंतु हमें जदि गोटिए लाइन रे थिबा से लाइन रो आरंभ को जिबा को हेले हमें होम की को प्रेस करिबा एवं शेष को जिबा को हेले हमें एंड की को प्रेस करिबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस होम टेक्स्ट द यूजर टू दि बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट तो गोटे डॉक्यूमेंट रो आरंभ को जिबा को हेले हमें कंट्रोल प्लस होम शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा एवं देखंतु जो डॉक्यूमेंट रे थिबा से डॉक्यूमेंट रो शेष को जिबा को हेले हमें कंट्रोल प्लस एंड शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा। टेक्स्ट द यूजर टू दि एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट तो मन रखिबे डॉक्यूमेंट रो आरंभ को जिबा को हेले हमें कंट्रोल प्लस होम शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा एवं डॉक्यूमेंट रो शेष को गले कंट्रोल प्लस एंड शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस होम हाइलाइट्स फ्रॉम द करंट प्लेस टू द बिगिनिंग ऑफ लाइन आमे जो जगार थिबा से जगारु लाइन रो आरंभ पर्यंत हाइलाइट करिबा पई आमे शिफ्ट प्लस होम शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा। नेक्स्ट शिफ्ट प्लस एंड हाइलाइट्स फ्रॉम द करंट प्लेस टू द एंड ऑफ लाइन आमे जो जगार थिबा से जगारु लाइन रो शेष पर्यंत हाइलाइट करिबा पई आमे शिफ्ट प्लस एंड शॉर्टकट की रो व्यवहार करिबा। मन रखंतु आमे जो जगार थिबा से जगारु आरंभ पर्यंत लाइन रो आरंभ पर्यंत हाइलाइट करबा को हेले शिफ्ट प्लस होम एवं लाइन रो शेष पर्यंत हाइलाइट करबा को हेले शिफ्ट प्लस एंड शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। एबे हम जानिबा किछि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड शॉर्टकट की तो देखंतु कंट्रोल प्लस एन क्रिएट्स ए न्यू डॉक्यूमेंट तो गोटे न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करबा पई हमें कंट्रोल प्लस एन शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस ओ ओपन एन एक्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट तो जो डॉक्यूमेंट व्यवहार करथिबा ताहा को ओपन करबा पई कंट्रोल प्लस ओ। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस एस सेव चेंजेस टू ए डॉक्यूमेंट सेव चेंजेस टू ए डॉक्यूमेंट पाई कंट्रोल प्लस एस। नेक्स्ट F12 सेव द डॉक्यूमेंट एज ए न्यू फाइल तो डॉक्यूमेंट को गोटे न्यू फाइल भाव में सेव करबा पाई F12 रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस पी प्रिंट से डॉक्यूमेंट तो गोटे डॉक्यूमेंट को प्रिंट करबा पाई कंट्रोल प्लस पी शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस जेड तो कंट्रोल प्लस जेड हेउची अंडो एवं कंट्रोल प्लस वाई हेउची रेडो मन रखंतु अंडो पाई कंट्रोल प्लस जेड एवं रेडो पाई कंट्रोल प्लस वाई। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस ए सिलेक्ट द होल डॉक्यूमेंट तो होल डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करबा पई कंट्रोल प्लस ए शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा एवं ऑलरेडी हमें जानी छे कंट्रोल प्लस एक्स हेउची कट करबा पई कंट्रोल प्लस एक्स कॉपी करबा पई कंट्रोल प्लस सी एवं पेस्ट करबा पई कंट्रोल प्लस वी। मन रखंतु कट करबा पई कंट्रोल प्लस एक्स कॉपी करबा पई कंट्रोल प्लस सी एवं पेस्ट करबा पई कंट्रोल प्लस वी शॉर्टकट की रो व्यवहार करा जाय। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस बी मैक्स सिलेक्टेड टेक्स्ट बोल्ड तो सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करबा पई कंट्रोल प्लस बी शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। सही परी इटैलिक करबा पई कंट्रोल प्लस आई रो व्यवहार करबा एवं अंडरलाइन पई कंट्रोल प्लस यू। मन रखंतु गोटे सिलेक्टेड टेक्स्ट को बोल्ड करबा पई कंट्रोल प्लस बी इटैलिक करबा पई कंट्रोल प्लस आई एवं अंडरलाइन करबा पई कंट्रोल प्लस यू। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस एल अलाइन टेक्स्ट लेफ्ट तो अलाइन टेक्स्ट लेफ्ट पई कंट्रोल प्लस एल सही परी अलाइन टेक्स्ट राइट पई कंट्रोल प्लस आर एवं अलाइन टेक्स्ट सेंटर पई कंट्रोल प्लस ई। मन रखिबे लेफ्ट पई कंट्रोल प्लस एल राइट पई कंट्रोल प्लस आर एवं सेंटर पई कंट्रोल प्लस ई शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा एवं कंट्रोल प्लस जे कोन कंट्रोल प्लस जे हेउची हेल्प्स जस्टिफाई टेक्स्ट। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस वन हेउची सेट सिंगल लाइन स्पेसिंग सेट सिंगल लाइन स्पेसिंग पई कंट्रोल प्लस वन सेहिपरि डबल लाइन स्पेसिंग पई कंट्रोल प्लस टू। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ए चेंजेस कैरेक्टर्स टू ऑल कैपिटल समस्त कैरेक्टर्स को कैपिटल रे चेंज करबा पई हमें कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ए शॉर्टकट की रो व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस डी
इनसर्ट ए माइक्रोसॉफ्ट पेंट ड्रॉइंग तो गोटे माइक्रोसॉफ्ट पेंट ड्रॉइंग इनसर्ट करबा पई हमें कंट्रोल प्लस डी शॉर्टकट की व्यवहार करबा। नेक्स्ट कंट्रोल प्लस एफ, कंट्रोल प्लस हमें जानिछे फाइंड टेक्स्ट। कंट्रोल प्लस होम मूव्स टू द बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट तो डॉक्यूमेंटर आरंभ को जीवा पई हमें कंट्रोल प्लस होम शॉर्टकट की व्यवहार करबा एवं डॉक्यूमेंटर शेष को जीवा को हेले हमें कंट्रोल प्लस एंड शॉर्टकट की व्यवहार करबा। माने रखंतु गोटे डॉक्यूमेंटर आरंभ को जीवा को हेले कंट्रोल प्लस होम एवं डॉक्यूमेंटर शेष को जीवा को हेले कंट्रोल प्लस एंड शॉर्टकट की व्यवहार करबा। तो ये थिला किछि इंपोर्टेंट शॉर्टकट की क्लास को गोटे लाइक निश्चय करंतु, सांगसाथी मानको सहित शेयर करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी नोटिफिकेशन घंटी को ऑन करी रखंतु, कारण आमे जेते बेले भी न्यू वीडियो टी अपलोड करिवु आपनको पाखको सर्वप्रथमे नोटिफिकेशन टी पहुंची पारिबो। जदि प्रीवियस क्लास गुडी को करी नहो तो प्लेलिस्ट को जाई के चेक करिकी समस्त क्लास गुडी को प्रथमरु करि पारिबे एवं एहार पीडीएफ पाइबा पई डिस्क्रिप्शन रे थिवा लिंक को क्लिक करी टेलीग्राम चैनल रे जॉइन हो जंतु, सेठारे आपन माने समस्त क्लास रो पीडीएफ पाइ पारिबे।